हे गाइस, तो फिर आज मैं Vivo T4X मोबाइल ऑर्डर किया हूँ। तो देखते हैं गाइस कैसा है मोबाइल। चलिए गाइस तो खुलते हैं। आप ये देख सकते हैं, ओपन बॉक्स डिलीवरी था गाइस, ये देख सकते हैं। तो गाइस ये देख सकते हैं, ये है Vivo मोबाइल, ये देख सकते हैं गाइस। ऑलरेडी ये कवर में कर चुका है। तो गाइस ये देख सकते हैं, ये है Vivo T4X, यहाँ पे देख सकते हैं। और इसके साथ एक कवर मिला है। और गाइस ये कुछ ये है, और ये चार्जर है, यहाँ पे देख सकते हैं। और गाइस ये केबल है। तो गाइस चलते हैं, इसको ओपन करते हैं। तो गाइस मोबाइल ओपन किया। गाइस ये फाइनली ओपन हो रहा है मोबाइल में। और इसकी जो प्राइस है 13,999, जो कि मैं कार्ड से लिया हूँ। तो इसका 500 रुपये डिस्काउंट हो गया था, तो 13,500 रुपये लगा है। तो गाइस फाइनली मैं ओपन हो गया मोबाइल। तो गाइस यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, इसका स्टोरेज दिखाता हूँ। गाइस ये देख सकते हैं, और इसका स्टोरेज में दिखा रहा हूँ। गाइस देख सकते हैं, सिस्टम ये देख सकते हैं। तो गाइस ये देख सकते हैं, जो कि ये 6 GB रैम 128 GB स्टोरेज है। ये यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये अबाउट का है।